तो दोस्तों, ओ माय गॉड, ये देखो हमारी मशीन, ये हमारा ट्रोला है और ये हम लेके चलेंगे आज इन सबको हमारे दूसरी कोठी से। चलो दोस्तों, तो हम लेके चलते हैं हमारा ट्रिदो मूसहाड़ा को। चलो दोस्तों, हमने ट्रॉली जोड़ ली है। तो दोस्तों, ट्रॉली के अंदर सामान रखते हैं। तो दोस्तों, हमने ये पिलाऊ लेके चलेंगे वहाँ कोठी पे शीश। और दोस्तों, ये पटवास भी लेके चलेंगे। और ये हमारा जनरेटर भी लेके चलेंगे शीश। और क्या रह गई हमारी कुट्टी वाली मशीन फाइनली। तो दोस्तों, ये मान आई गई हमारी जैकेट आ गई इतने तो। और दोस्तों, ये हमारा ट्रक भी लेके चलते हैं फिर। चलो दोस्तों, चलो दोस्तों, इसमें भी भर लेते हैं। क्या ही बताऊँ आपको। ये हमारा ट्रोला भी भर लेते इसमें। चलो दोस्तों, और क्या रह गया। चलो दोस्तों, और कुछ नहीं रहा फाइनली। तो दोस्तों, ये पड़ने वाली है तो इसको भी इसके ऊपर रख देते हैं। दोस्तों, अब चलते हैं हम लॉज की कोठी। चलो दोस्तों, ये हमारी फाइनली। तो दोस्तों, ओ नो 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 शी। तो दोस्तों, ये हमारी दादाजी की ट्रॉली हट चुकी है। ओह माय गॉड, ओह नो, क्या ही लुक पड़ रहा है। ये टायर देखो कितना डूब चुका है हमारे ट्रैक्टर का सिस्टम। और ये यहाँ क्या ही लुक पड़ रहा है यहाँ पे फाइनली। तो दोस्तों, हमने खींच लिया है ट्रैक्टर को। नो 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 नो, ओ सिस्टम, ये हमारा तालाब। ये ओ माय गॉड, और ये हमारा ट्रोला भी लेके चलेंगे। ओ नो, ट्रैक्टर सिस्टम। ओ नो, क्या ही लुक पड़ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, ये बैठ चुका है ट्रैक्टर यहाँ पे ही। चलो दोस्तों, हम ट्रैक्टर लेके आते हैं दूसरा। चलो दोस्तों, इस मोटर को लेके चलते हैं। दोस्तों, चलो दोस्तों, फाइनली दोस्तों, हमने लेके आ गए हमारे पोलो को। फाइनली दोस्तों, हमने लेके आ गए। ओशी स्टैंड दोस्तों, ये तो भाई साहब, ये पूरा ही फट चुका है। ये पूरा ही फट गया। सिस्टम यार, ये तो बैठ गए यहाँ पे ही। क्या होगा यहाँ पे बहुत। चलो दोस्तों, हम जॉन डियर को लेके आ गए हैं। इसमें तो कुछ ही ताकत नहीं है भाई लोगों। चलो दोस्तों, हमारे ना जॉनी डियर को लेके चलते हैं हम।
फाइनली तो दोस्तों क्या ही लुक बैठ रहा है इस जानवर का। दोस्तों ओ माय गॉड, फट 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 फट, ओ माय गॉड। ओ माय गॉड, ये तो बहुत बैठ चुका है ट्रैक्टर। चलो दोस्तों इनको खींचते हैं, अब क्या होने वाला है। ओ सिस्टम। चलो दोस्तों अब जेसीबी लेके आते हैं। नो गलत हो गई है तो फंस चुके हैं पूरे ही। चलो दोस्तों ये लेके चलता है हमारे जेसीबी को। ओ माय गॉड, येलो येलो, ओ सिस्टम, ओ माय गॉड, ओ नो नो येलो। तो चलो दोस्तों ये उतल चुका है हमारा जेसीबा। ओ माय गॉड, बहुत गलत हो गया ये तो। चलो दोस्तों यो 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 यो, ओ माय गॉड, ओ सिस्टम। तो चलो दोस्तों, ओ माय गॉड, ओ हमारे जैसे भी निकल आ गई है। चलो दोस्तों हम निकालने वाले हैं हमारे सिस्टम को। ओ नो, ये तो रपटती इधर जा रही है। ओ सिस्टम सिस्टम यार, अभी तो बहुत बाल बाल बचा है देशिबा। ओ माय गॉड, चलो दोस्तों इस ट्रक से जिससे भी से आते हैं। ओ सिस्टम, ओ माय गॉड, सिस्ट येलो, ये तो इसके नीचे बैठ चुका है येलो। ओ माय गॉड, ये जैसे भाग गए, गलत गाल दिया हमने। माय गॉड, आग लगते हैं। चलो दोस्तों और ये इसको भी लेके चलेंगे हम। ओ माय गॉड, येलो येलो येलो, ओ माय गॉड। तो दोस्तों इस ट्रैक्टर का टायर टूट चुका है। ओ शीशम। तो दोस्तों ये देखिए, टायर बाहर निकल चुका है इसका। सिस्टम। तो दोस्तों ये टायर ये बहुत बड़ा लफड़ा हो चुका है। तो दोस्तों ये ट्रैक्टर देखो किससे उठ चुका है। और ये इस ट्रैक्टर को क्या लेने देना है, इसको लेने साइड में। नो नो। चलो दोस्तों अब ट्रक को लेके आते हैं हम। तो चलो फट ये पोलो ट्रक, ये लो माय गॉड, इस पे लोड हो रहा है। ओ माय गॉड, जाओगे नहीं जाएगा यार। ओ माय गॉड, उथल ना जाए, बाल बाल बचा है। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो आज हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो। ओ माय गॉड, ये तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया। ये कुट्टी की मशीन ही और ये ट्रोला पड़ चुका है, तो बहुत बुरा टूट चुका है ये लो। माय गॉड, सिस्टम खराब हो गया है हमारा। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब भी ना करते हो, फिर भी आप क्या लेने देने में हमको। चलो दोस्तों अब होगा जो होगा, होगा जो सो होगो, काम करियो सोगो। चलो फटा ओ माय गॉड माय गॉड माय गॉड, ओ नो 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 सिस्टम। चलो दोस्तों ये मशीन ना पड़ जाए अंदर, नदी के अंदर। ओ माय गॉड, ये तो ट्रक बहुत बैठ चुका है। सिस्टम यार, ये कैसे निकाल पाएगा ट्रक। निकाल देगा तो सही है, वो फिर ये करें बुलानी पड़ेगी। छक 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 फट। ओ सिस्टम, ये तो यहाँ पे बैठ चुका है ट्रक। चलो दोस्तों ये भी निकल चुका है यहाँ से। तो चलो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो पहले। चलो दोस्तों ये पस ना जाए, इधर पड़ ना जाए, पलटी ना हो जाए। वो सिस्टम ये निकल तो आ गया यहाँ तक। ओ माय गॉड, मिको सिस्टम यार, तो ट्रैक्टर को धा दिया ये। ओ माय गॉड, ओ नो, बहुत बड़ा लपड़ा हो चुका है यहाँ पे। तो चलो दोस्तों ये तो बहुत ख़राब हो गया काम। चलो दोस्तों भी से हम करते हैं सही। दोस्तों ये दादाजी के खेत में क्या ही चले गए, बहुत बुरा लपड़ा हो गया यहाँ पे। तो
ओ माय गॉड, मिको मिको मिको। चलो दोस्तों, यो माय गॉड माय गॉड माय गॉड, ये हमारे कुट्टी की मशीन का वहाँ बहुत बड़ा नुकसान हो गया। इस मोटर के अंदर पानी भर चुका है दोस्तों। ओ माय गॉड, ओ नो शिट यार, ये तो बहुत गड़बड़ी हो गई है। क्या होगा, क्या ही हो गया यार। चलो दोस्तों, इस ट्रक को सीधा हो गया ये ट्रक तो। अब जैसी भी सी लो। तो चलो दोस्तों, मिलता है हमारे साथ खरीदने चलेंगे अब। ओ नो, पीछे जा रहा है ट्रक तो भी। सिस्टम यार, ये ट्रोलर तो जोड़ना पड़ेगा किसके। सिस्टम यार, ओ माय गॉड, ओ मिको मिको। सिस्टम यार, इससे नहीं जड़ता ये। डर चुका है ये, माय गॉड, बच गया या बाल बाल। चलो दोस्तों, हमको लेके चलना पड़ेगा इस ट्रलो फट। चलो दोस्तों, ये तो निकल चुका है। चलो दोस्तों, हम लेके चलते हैं। चलो दोस्तों, हम बैग दे देते हैं कि ओ माय गॉड सिस्टम यार। तो फाइनली तो दोस्तों, हमारा टायर को मिल देते हैं ट्रक के ऊपर। ओ माय गॉड, और ये हमारा ट्रैक्टर को भी मान लेते हैं। ओ सिस्टम यार, देखो ये बहुत बड़ा लफड़ा हो गया। ये देखो, ये तो बहुत बुरा हुआ है ट्रैक्टर का हाल। नो सिस्टम, चलो इसको तो मैल दिया हमने, और अब इसको लेके चलते हैं। चलो दोस्तों, अभी ये तो बच चुका है ट्रक, ये बहुत बड़ा आफत आ गई है। ओ सिस्टम यार, ये तो क्या ही लुक पड़ा है यहाँ पे, बहुत बुरा हो गया है हाल ही। ओ माय गॉड, ट्रक का मुंडा बैठ चुका है। ओ सिस्टम यार, ये यार मोटू, क्या हाल हो गए इसके। तो दोस्तों, ये तो निकल चुका है। हम निकालते हैं हमारे जैसे भी को ऊपर। ओ माय गॉड, क्या ही लुक आ रहा है यहाँ पे। ओ सिस्टम यार, चलो इसको भी निकालते हैं। अभी क्या हो रहा है, सिस्टम फट। ओ माय गॉड, फट। ओ माय गॉड, ओ नो सिस्टम यार, ये तो बहुत ही बड़ा नुकसान होने वाला। ओ सिस्टम येलो, ओ नो यार। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये देखो कितने सामान लेके आए हैं हम यहाँ पे दादाजी कोठी पे, तो वो गले के अंदर ये खाड़ पे भरते हैं फाइनल भी। ओ माय गॉड, यहाँ पे बैठ चुका था हमारा ट्रैक्टर। ये देखो कितना माल था इसमें, ये तो बच चुका है। वरना हमारा भीजा नहीं सामान। ये वो कुट्टी वाली मशीन तो वो मोदी पड़ रखी है। चलो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।